एक हरे भरे जंगल में एक शरारती बंदर रहता था। उसी पेड़ पर एक प्यारी सी चिड़िया अपना घोंसला बनाकर रहती थी। बंदर रोज चिड़िया को परेशान करता, कभी उसकी टहनी हिलाता तो कभी उसके दाने गिरा देता। एक दिन तेज आंधी आ गई। बंदर पेड़ से गिरने ही हुआ था, तभी चिड़िया ने जोर से आवाज लगाई और पास के हाथी को बुला लिया। हाथी ने बंदर को बचा लिया। बंदर को अपनी गलती समझ आ गई। उसने चिड़िया से माफी मांगी और दोस्ती कर ली।